अरे तुम टेंशन मत लो, हम हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं तुरंत। हट साला, हम नहीं जाएंगे तुम्हारे ऑटो में। और ये साला ही खांसी वाला यहाँ क्या कर रहा है, जल्दी से निकलना पड़ेगा। और अभी तो रुको। अबे साले, अरे डॉक्टर साहब, तुम मिल गए तो बहुत अच्छा हुआ, हम आपके हॉस्पिटल ही आ रहे थे। अरे मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तू मेरा पीछा छोड़ दे। अरे नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा मत करिए, आप ही तो एक सहारा हैं। अबे हम कोई सहारा वारा नहीं है, हमको जाने दो। अरे नहीं डॉक्टर साहब, प्लीज हमको ले चलिए हॉस्पिटल। साले तू प्लीज प्लीज डॉक्टर साहब प्लीज। अच्छा ठीक है बे, चलो। बड़े खतरनाक लोग हैं। सारी